سیاں و مراد غباز رے. یہ والا جو بائٹ ہے یہ ہے بابا کے لیے. اچھا کھاتے ہیں نا تو جلدی جلدی بڑے ہو جاتے ہیں, پتا ہے؟ ارے واو, یہ علیشا تو اتنی اچھی بچی بن گئی ہے. عمیر اس میں ایسا چینج کیوں آیا؟ ممی اس کی کلاس ٹیچر ہے, خصوصی توجہ دے رہی ہے اس میں. خصوصی توجہ؟ Is she married? جی. میرا مطلب ہے کہ کتنا ممتا بھرا دل ہے نا اس کا. سچی ممتا, اس لیے تو علیشا کا اتنا کیئر کر رہی ہے. اتنا تو پتا نہیں ہے ممی مجھے, لیکن اتنا ضرور پتا ہے کہ اس کی جو بدلی ہوئی کیفیت تھی نا وہ اس نے محسوس کیا. I'm sure کہ اس کے سینے میں ایک بہت پیار بھرا اور ہمدرد دل دھڑک رہا ہوگا. یقیناً ممی. And she is very hard working. ورنہ آج کل کی ٹیچرز کہاں توجہ دیتی ہیں بچوں پہ. صرف سیلری سے مطلب ہوتا ہے انہیں. You're right. عمیر, اس کی ٹیچر سے کانٹیکٹ میں رہنا. میرا مطلب ہے for her sake, she needs her. جی. اس کی ٹیچر کا نام کیا ہے؟ سفینہ مامی. سفینہ؟ ارے سفینہ بیٹا, سفینہ بیٹا, آ گئی ابا میں. ارے بیٹا صبح سے بھوکا ہوں بیٹا, نہ کھانا نہ پانی. یہ لیجیے آپ پانی پیئے, آج کھانا بنانے میں مجھے تھوڑی سی دیر ہو گئی. بیٹا یہ تیرا چہرہ کیوں اترا ہوا ہے؟ کیا آج روشن نے پھر تجھے کچھ کہا ہے؟ ارے نہیں بابا, رہنے دینا آپ, اچھا کھانا کھائیں. بیٹا تو پڑھی لکھی ہے, اپنے پیروں پہ کھڑی ہے, تو اس جہنم سے نکل کیوں نہیں جاتی؟ آپ کو چھوڑ کے میں کہاں جاؤں گی, اور ویسے بھی اتنی بری بیٹی نہیں میں, اور ویسے بھی اب میرا مرنا جینا سب آپ کے ساتھ ہی تو لکھا ہے. میں تو دعا کرتا ہوں کہ اللہ مجھے اٹھا لے تاکہ تیری جان ان بھیڑیوں سے بچ سکے. میں نے روشن سے شادی اس لیے کی تھی تیری ماں کے مرنے کے بعد تیرا کوئی خیال رکھ سکے, لیکن گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ روشن نے تیری زندگی بھی اندھیر کر دی. کوئی بات نہیں ابا, اس میں اما کا کوئی قصور نہیں ہے, ان کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی نا دراصل, اس لیے بس تھوڑی سی چڑچڑی ہو گئی. بیٹا بیماری انسان سے اس کی انسانیت تھوڑی چھین لیتی ہے, روشن کی تو انسانیت مر گئی ہے, اور وہ مراد تو اتنا بے حس ہو گیا ہے کہ دو دو دن مجھے صورت نہیں دکھاتا اپنی. سچ پوچھے تو مجھے امی کا اتنا افسوس نہیں ہوتا جتنا مراد کے لیے ہوتا ہے. امی کی حمایتوں نے مراد کی زندگی بکھیر کے رکھ دی ہے, وہ اپنا مستقبل خود خراب کر رہے ہیں. خیر آپ ٹینشن نہیں لیں, ہم دونوں ہیں نا اس کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کریں گے. اب آپ جلدی سے کھانا کھائیں, دوائی بھی تو کھانی ہے. بیٹا دعائی کر سکتے ہیں. کیسے بنا کھانا؟ بیٹا بہت اچھا, تم تو بہت اچھا بناتی ہو. تم نے بویا ہے نا تو اب خود ہی کاٹو. کیا کروں ابھی, مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے سارا, میں پہلے ہی سمینہ بھابھی کے سامنے کتنی بار جھکی ہوں, اب تمہیں اس وقت کا انتظار کرنا پڑے گا. سارا بیٹا اب وقت آ گیا کہ تم خود اپنی حیثیت, میں سمینہ کو تم سے بہت بہتر جانتی ہوں. امی بالکل صحیح کہہ رہی ہیں سارا, خدا کے واسطے خود کو بدلو, بس ایک بار میرے سامنے اقرار کر لو کہ تم نے سبا پر جھوٹا الزام لگایا تھا. کم از کم میرے دل کو اتنی تسلی تو ہو کہ میری دونوں بیٹیاں ایک دوسرے کی دشمن نہیں ہیں. سارا بیٹا ہنا کا اعتراف کر لو, ہو سکتا ہے تمہارا یہ اعتراف تمہارا گھر آباد کرا دے. دادی بولو.
हाँ मैंने सबा पे झूठा इल्जाम लगाया था। क्योंकि अली के दिल से सबा नहीं जानती। फिर भी तुम अली के साथ जाने की जिद क्यों कर रही हो? देखो बेटा, तुम्हें ऐसे वहां नहीं जाना जब तक समीना और अली को तुम्हारी जरूरत ना पड़े, और उनको तुम्हारी जरूरत पड़ेगी, ये मेरा यकीन है। ओ सफीना। जी अम्मा। ए बाहर तो आओ जरा। आई जी। हाँ भाई, सैलरी मिल गई तुम्हारी? अगर मिली होती तो आपको दे चुकी होती ना। अच्छा, तो तुम ये कहना चाहती हो कि तुम्हारी सारी की सारी कमाई ना मैं हड़प कर जाती हूँ, है ना? मेरा कहने का मतलब ये नहीं था, मैं तो घर के लिए कमाती हूँ। अरे भाई, जो तुम पैसे ला के देती हो ना मुझे, वो तुम्हारे बाप की बीमारी पे लग जाते हैं, उसकी दवाइयाँ आती हैं, मुझे थोड़े से बच जाते हैं, वो कभी मैं बीमार हो जाती हूँ तो मैं अपनी दवाई ले आती हूँ, बस। जानती हूँ मैं। जानती हो मगर मानती नहीं हो। अरे भी जब स्कूल की सारी टीचर्स जो हैं अपने स्कूल के बाद ट्यूशन पढ़ाती हैं, तो तुम्हें क्या मौत आती है? तुम क्यों नहीं लेती ट्यूशन? मुझे घर से ही फुर्सत कहाँ मिलती है, वरना मैं दो चार ट्यूशन लूंगी तो मेरा ही बोझ हल्का हो जाएगा। ओए होए, घर में तो तुम बड़े काम करती हो जो तुम्हारे पे बोझ है। अरे यूं क्यों नहीं कहती कि बोझ तो मैं हूँ। अरे जिस दिन से इस घर में आई हूँ ना मैं ब्याह के, एक दिन भी मैंने सुक्का नहीं देखा। अरे मेरी तो जिंदगी अजाब हो गई इस घर में आके। मेरी बात ध्यान से सुन लो कान खोल के, कल सैलरी का पता करो, सब राशन खत्म है घर से, एक पैसा भी नहीं है मेरे पास। मैं पता करती हूँ। और कुछ मुराद का भी ख्याल कर लिया करो, जब उसको 4% दे देती हो ना तो अपनी जबान को जरा काबू में रख लिया करो। अरे जवान जहान बच्चा है मेरा, उससे नहीं बर्दाश्त होती तुम्हारी ये बातें। अम्मी आप थोड़ा मुराद को भी तो समझाएं, उसका पढ़ाई पे ध्यान नहीं है बस सिर्फ और बस। खबरदार जो मेरे बच्चे का नाम अपनी जबान पे लाई तो। अरे अरे तू तो हाथ धो के उसके पीछे पड़ी हुई है। अरे मेरा मासूम बच्चा, अरे वो बेचारा क्या खा लेता है इस घर में। अरे तुम तो उसकी दुश्मन हो, सौतेला जो ठहरा। अरे पर बस बहुत हो गया अरे परे, जाके ना सारा काम खत्म करो घर का। अरे पहले तबीयत ठीक नहीं रहती, और कल सैलरी का पता कर लो। ठीक है, जब भी देखो हर वक्त सुन। मैडम ये मुमकिन नहीं है, शरई और कानूनी तौर पे आप ऐसा नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती? मैं अपनी जिंदगी में अपनी खुशी से अपने बेटे जहीर को सब कुछ गिफ्ट कर रही हूँ। वो तो ठीक है, मगर जुबैर साहब अपनी विरासत के दावेदार हो सकते हैं। वो मेरे मरने के बाद दावेदार हो सकते हैं, मैं तो अपनी जिंदगी में सब कुछ जहीर को दे रही हूँ, इस वक्त कैसे दावा कर सकता है वो? अम्मी जान ये क्या कर रही हैं आप? जुबैर बड़े भाई हैं मेरे, मैं उनका हक कैसे मार सकता हूँ? अगर तुम्हारे बड़े भाई को तुम्हारा ख्याल होता ना, तो उनके सामने तुम्हारी बेटियां घर से बाहर ना होती। लाइए कुछ खा लीजिए। मैडम आप एक बार फिर सोच लीजिए। अगर मैंने सोचा ना होता ना, तो मैं आपको यहाँ आने की जहमत ना देती। अब आप एक काम करें, कल ही जुबैर को ये खुशखबरी बता दें, और कल ही उनको घर खाली करने का नोटिस पहुंचा। अम्मी जान तुम चुप रहो, आप चाय पिए, मैं अभी आती हूँ। कल तो आपकी क्लास में पार्टी है। हाँ, ब्राउनीज मंगाई है टीचर ने। अरे नहीं नहीं, ऐसे नहीं ना, फोर्थ लाइन तक नहीं जाएगा। पापा मुझे समझ नहीं आ रहा। क्यों अलीशा बेटा, 4 दफा तो समझाया आपको मैंने, तब भी मुझे समझ नहीं आ रहा। अच्छा तो क्या करें, आपकी क्लास टीचर को फोन करते हैं। हाँ गुड, जाओ जाके मेरा सेल लेकर। आपके ताने देने पर मैं सारा को वापस लेने गया था, मगर चची जान ने उसे भेजने से इनकार कर दिया। अच्छा किया,
यही करना चाहिए था, लेकिन मैं पूरे खलूस के साथ गया था। अगर तुम में इतना खलूस होता ना अली, तो सारा को इस तरह हॉस्पिटल छोड़ के फरार ना हो जाते। वैसे बाय द वे, किसी को धक्के देकर घर से निकालने से तो बेहतर ही है ना कि फरार हो जाया जाए। तुमने अपना घर भी बर्बाद किया है और मेरा भी। भाई मैं आपकी किसी बात का कोई जवाब नहीं देना चाहता, लेकिन प्लीज आइंदा मुझे सारा का ताना ना दीजिएगा, क्योंकि मैंने कम से कम कभी किसी को बदकिरदारी का ताना नहीं दिया। ये ना बच्चा है। बैठ जा बेटा, थक गई होगी तू। अरे आप चाय पीजिए, मेरी सारी थकन ठीक हो जाएगी, बस आप जल्दी से सही हो जाओ। मुझे नहीं लगता कि तुम्हारी थकन कभी उतर पाएगी। मेरी बात बात बेटा, शादी कर ले। आप अपने दिमाग से ख्याल निकाल लें कि मैं कभी भी शादी करूंगी, क्योंकि मैं आपको छोड़ के कहीं नहीं जाने वाली। बेटा मेरी जिंदगी तो सजा बन चुकी है जो कभी खत्म नहीं होगी, तो अपनी जिंदगी मेरे लिए बर्बाद मत कर। सुनो, मुझे तुमसे काम है। मेरी सैलरी नहीं आएगी और मैं तुम्हारा कोई काम नहीं कर सकती। ओए शर्म कर शर्म, कब तक बहन को लाठी बनाकर जिंदगी गुजारता रहेगा। लो भाई, बाबा का लेक्चर फिर शुरू हो गया, इन्हें तो बोलने से ही मतलब है बस। बाबा प्लीज आप टेंशन नहीं लें, मुराद तुम इस वक्त बाहर जाओ प्लीज, मैं तुमसे बाद में आके बात करती हूँ। मुझे कुछ नहीं सुनना, मुझे पैसे चाहिए, जब नौकरी लग जाएगी लौटा दूंगा पैसे। ओ मुराद ना मुराद, तुझे कुछ शर्म नहीं आती? तू मेरा और अपनी माँ का बोझ नहीं उठा सकता तो ना सही, कम से कम अपनी अय्याशियों के लिए तो मेहनत मजदूरी कर ले। मुराद प्लीज तुम इस वक्त बाहर जाओ। देखा देखा तुमने कितना घटिया हो गया ये। बाबा आप रिलैक्स करें प्लीज, चाय पिए। कहती थी ना कि कोई काम कर ले। करूंगा तो ऐसा करूंगा सब याद रखेंगे। याद रखेंगे, इसका फोन आ गया। हेलो, मिस सफीना से बात हो सकती है? सफीना से बात करनी है? अम्मी मुझे फोन कीजिए। कोई मर्द बात कर रहा है? अब तुम्हारे रابطे गैर मर्दों से भी हो गए। अम्मी प्लीज ये ले प्लीज प्लीज। हेलो जी कौन? मिस सफीना, मैं बात कर रहा हूँ, अलीशा का फादर। ठीक है, मैं अलीशा को ट्यूशन दे दूंगी, मुझे कोई मसला नहीं है। स्कूल के बाद मैं बाकी बात आपसे आके करती हूँ। कौन था? मुझे ट्यूशन मिल गया। चलो तुम भी घर में क्या करती थी, चलो जाओ चाय का एक कप बनाओ मेरे लिए। और तुम भी कुछ सोच लो, हीरो बने फिरते हो। तुम छोड़ो, मैं खुद बात कर लूंगी। हाँ मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ रूसा। क्या बात है कि अपने ससुराल से होके आ रहे हो? मम्मी प्लीज इस वक्त मुझसे कोई ऐसी वैसी बात मत कीजिएगा प्लीज। हाँ भाई, मुझे भी कोई शौक नहीं कि मैं सुनूं कि तुम नाकाम वापस लौटे। तुझे जान ने शर्त रखी है कि आपको मेरे साथ जाना होगा सारा को वापस लाने के लिए। सलमा भाभी भी शर्त रखने लगी। ओके ठीक है, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी, लेकिन मेरी भी एक शर्त है। सारा को अगले एक साल में मां बनना होगा, और अगर वो नहीं बन सकी तो आप लोग क्यों मेरी जिंदगी को शरायत की भेंट चढ़ा रहे? क्यों? तुम्हारी चची ने शर्त रखी है, मैंने तो कुछ नहीं कहा।
लेकिन अली मैं चाहती हूँ कि तुम किसी की भी कोई शर्त बिल्कुल न मानो। तो फिर मैं क्या करूँ, मुझे बताएं मैं क्या करूँ? भूल जाओ, सारा पर तुम्हारी जिंदगी खत्म नहीं हो जाती। तुम वहां चले गए, बड़ी बात है, अब बार बार जाकर जलील होने की कोई जरूरत नहीं है। और वैसे भी सारा में कौन से कोई लाल जड़े हुए हैं? हाँ, लगाम जरूर लाल पहन रखी है उस बूढ़ी घोड़ी ने। तुम बैठो यहां पर, आई जस्ट सेंड यू हॉट कॉफी, ओके? पी लो। तुम क्यों लेकर आई हो? अम्मी का हुक्म था, पीना पियो वरना मर्जी तुम्हारी। सबा, मेरी बात सुन, बैठो। बोलो। मुझे माफ कर दो सबा, मैंने मान लिया कि मेरी गलती थी, मैंने तुम पर झूठा इल्जाम लगाया, मैंने अपनी गलती का दादी जान और अम्मी अब्बू के सामने भी एतराफ कर लिया, और मैं उमेर से भी यही कहूंगी। बस कर दो आप ही, मैं इतनी कमजोर नहीं कि तुम्हारे पांव पकड़ लूंगी, कि खुदा के लिए उमेर के सामने जाकर मेरी सच्चाई साबित कर दो। क्या मतलब, तुम नहीं चाहती कि मैं? नफरत है मुझे उमेर जैसे नाकाबिले एतबार शख्स से। अब तुम उसके सामने सच कहो या नहीं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो क्या तुम दोबारा? नहीं, कभी नहीं। उमेर मेरे लिए हुर्फ़े गलत था जिसे मैंने मिटा दिया अपनी जिंदगी की किताब से। इतनी सस्ती नहीं कि उमेर जैसा शख्स मुझ पर बदचलने का इल्जाम लगाए और मैं उस शख्स की आरजू करूं। सबा, तुम क्या कह रही हो? हाँ, उमेर और अली जैसे मर्द कब धोखा दे जाए पता ही नहीं चलता। अब देखो ना, अली तुम्हारा शोहर होकर मेरी मोहब्बत की कसीदे पढ़ने लगा, जबकि ना ही उसने कभी इजहार किया और ना ही मैंने इकरार। वो उसका पछतावा था जिसने उसे मेरी मोहब्बत का नाम दे दिया, जबकि सच ये है कि अली ने तुम पर और अम्मी अबू पर तर्स खाकर तुमसे शादी की, और फिर यही तर्स उसका पछतावा बन गया। तो क्या तुम अली से मोहब्बत की दावेदार नहीं थी? मोहब्बत नहीं, जिल्लत थी वो। मैंने सिर्फ उमेर से मोहब्बत की, वो भी शादी के बाद, जो कि अब नफरत बन चुकी है, वो चाहकर भी कभी खत्म नहीं हो सकती। जी उमेर साहब, फरमाइए। मिस सफीना, मैं शायद कल स्कूल ना आ पाऊँ, मैं चाह रहा था कि अगर आज मिलकर। नहीं नहीं, मैं स्कूल के मामलात सिर्फ स्कूल में ही देखती हूँ, मैं आपसे नहीं मिल पाऊंगी। देखिए, समझने की कोशिश करें, अगर मैं आपके घर आ जाऊँ तो? नहीं नहीं, देखिए मैं आपसे नहीं मिल सकती, और अगर आपको कोई भी फीस के हवाले से या टाइमिंग के हवाले से बात करनी है तो वो हम फोन पे भी तय कर सकते हैं। मिस सफीना, मैं आपको अपनी बेटी हवाले करने जा रहा हूँ, एटलीस्ट मुझे आपके बैकग्राउंड के बारे में तो पता होना चाहिए। हाँ भाई, स्कूल के बाद ना अब किसी ट्यूशन का बंदोबस्त कर लो, तुम्हारी तनख्वाह में ना घर का गुजारा नहीं होता, समझी? हेलो हेलो हेलो, ठीक है मैं कल आपसे
लेक पार्क में मिलती हूँ। ओके। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। आपको अम्मी को मना करना चाहिए था, समझाना चाहिए था। आप बताते ना कि हमें कुछ नहीं चाहिए। अम्मी की इज्जत ने तो मुझे अपने आप से शर्मिंदा करके रख दिया है। हमें क्या जरूरत है इस पैसे की, बिजनेस की, जायदाद की? अरे हम तो खुश हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अम्मी जुबैर भाई से नाराज हैं, ठीक है, लेकिन माँ तो माँ ही होती है ना। अरे माओ का क्या है, हो जाती है नाराजगी बच्चों के साथ। अम्मी जुबैर भाई से नाराज नहीं है, अम्मी उन्हें सबक सिखाना चाहती हैं जुबैर और समीना को, ताकि वो सारा और हिना को फिर से कबूल कर लें। लेकिन इस बार मैं अपनी बेटियों को जुबैर को भीख में नहीं दूंगा। अब तो अल्लाह करे कोई मौजा ही हो जाए और उन लोगों को अकल आए, हदायत आए और उनके दिल में नरमी पैदा हो के हमारी बच्चियों को इज्जत के साथ कबूल कर ले वो। आप ही प्लीज, अगर इस बात के अलावा कोई और बात करनी है तो ठीक है, वरना मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी। कभी कभी एहसास होता है कि मैंने अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा प्रश्न अली के लिए मुझे सोचना चाहिए था। तो मेरे लिए बनाई कुंबस जैसे उमैर तुम्हारे लिए नहीं। जो गुना था हो चुका है, तुम अपने घर चली जाना। नहीं, अब मैं वहां नहीं जाऊंगी। अम्मी अब्बू की मर्जी के बगैर तो दिखाऊंगी, वो कहेंगे तो चली जाऊंगी। अब मैं उनकी इज्जत को रुसवा नहीं करना चाहती। अच्छा चलो, अंदर चले, बहुत सर्दी हो रही है। चलो Welcome. Have a seat, please. Thank you. I'm really sorry. मेरी बोर्ड से मीटिंग हुई थी, लेकिन अभी एज अ टीचर कोई पोजीशन अवेलेबल नहीं है। So I think मुझे चलना चाहिए। नहीं नहीं, रुके। एडमिनिस्ट्रेशन भी इसी स्कूल का एक हिस्सा है। I'm sorry. मेरे फादर से मुझे सिर्फ टीचिंग की परमिशन मिली थी। देखिए, अगर आप चाहें तो हमें एज एडमिनिस्ट्रेटर अभी ज्वाइन कर सकती हैं। जैसे ही कोई सीट अवेलेबल होगी तो आप टीचिंग की तरफ शिफ्ट कर जाएं। ठीक है। देखें, आई थिंक इट्स अ ग्रेट आइडिया। इस तरह आप स्कूल के मामलात को भी बेहतर तरीके से समझ पाएंगी। बल्कि चलें, मैं आपको आपका वर्क स्टेशन दिखा देता हूं। दिस वे प्लीज। कैसी तबीयत है बेटा? बेहतर है अम्मी। एक बात पूछूं आपसे? जानती हूँ क्या पूछोगी तुम, यही ना कि अली के साथ क्यों नहीं जाने दिया? वो तो अच्छा ही हुआ कि नहीं जाने दिया,
پوچھنا تو یہ ہے کہ آپ اتنے اچھے کیوں ہیں؟ میں بالکل آپ جیسی نہیں ہوں, بہت بری ہوں میں. نہیں بیٹا, نہیں, تم بری نہیں ہو بیٹا, بالکل بھی بری نہیں ہو. ہاں شاید تم نے ابھی تک حالات اور وقت سے کچھ نہیں سیکھا, بس یہی فرق ہے شاید. میں سیکھنا چاہتی ہوں, امی آپ جیسی بننا چاہتی ہوں. سو کیسا لگا آپ کو آپ کا ورک سیشن؟ جی اچھا ہے. میرے کیبن کے بالکل ساتھ ہی ہے, اگر آپ کو کوئی پریشانی یا کوئی مشکل ہوتی ہے تو یو کین واک ان اینی ٹائم. جی اسی خوشی میں ایک چائے پئیں گے آپ؟ لیٹس ہیو اے ٹی. شور. ایک چائے بھیج دیں, ایکچولی دو. آپ کے تعاون کا بہت بہت شکریہ. آپ نے جو کچھ بھی کیا میرے لیے, بے شک ابو کی وجہ سے, لیکن آئی ایم ریئلی تھینکفل. چلیں آپ ایسا سمجھتی ہیں تو ایسا ہی صحیح. ویسے بھی میں پروفیسر صاحب کا بہت ریگارڈ کرتا ہوں. آپ کو مجھے یوں مجبور نہیں کرنا چاہیے تھا یہ آنے کے لیے. یہ میرے پروفیشن کے اگینسٹ ہے کہ میں اس طرح سے پبلک پلیس پر اسٹوڈنٹس کے پیرنٹس کے ساتھ ڈسکس کروں. دیکھیے فون سے آنے والی آوازوں نے مجھے مجبور کر دیا تھا کہ میں اپنی بیٹی کے ٹیچر کے متعلق جان سکوں. میں تو آپ کو اپنے بارے میں سب کچھ بتا چکی ہوں, لیکن مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ آپ خود کو اچھا باپ ثابت کرنے کی کوشش میں لگے. لیکن اگر آپ اچھے باپ ہوتے تو آج علیشہ کی ماں سے جدا نہ ہوتی. آپ خود کو اذیت دیتے, نہ کہ علیشہ کو. میں علیشہ کے بارے میں آپ کو ہر سچائی بتا چکا ہوں. آپ خود سوچیں ایک شوہر یہ کیسے برداشت کرتا کہ اس کی بیوی کے دل میں اس کے بھائی کے لیے محبت ہے. دیکھیے آنکھوں سے دیکھا جا سکتا ہے, کانوں سے سنا بھی جا سکتا ہے, لیکن دلوں میں جھانکا نہیں جا سکتا. اور آپ کی آنکھیں تو سچ دیکھ نہیں سکتی, اور کان سچائی سننے کی پہچان ہی نہیں رکھتا. مجھے اپنی آنکھوں اور کانوں پہ مکمل یقین. پر چھوڑیے, خوشی اس بات کی ہے کہ ان حالات میں بھی آپ اتنی مضبوط اور بہادر ہیں. آپ کل سے ٹیوشن شروع کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے, پک اینڈ ڈراپ اور فیس کے ساتھ میں آپ کو سب کچھ تو بتا ہی چکی. مجھے منظور ہے. میرے خیال سے اب آپ مطمئن ہو چکے ہیں تو میں چلتی ہوں. میں آپ کو ڈراپ کر دیتا ہوں. نو تھینک یو, یہ میرے ٹیوشن کا ٹائم ہے, میں خود چلی جاؤں گی. اوکے تھینک یو. کیسے ہو سکتا ہے؟ امی کیسے کر سکتی ہیں یہ میرے ساتھ؟ وہ مالک ہے, جو چاہے کر سکتی ہیں, بھلا انہیں کون روکے گا. سبھی what happened? Take a look. My God, یہ کیسے کر سکتی ہیں؟ یہ کیا ہے وکیل صاحب؟ یہ کورٹ کا نوٹس آپ کے لیے, مجھے اجازت دے. My God, سبھی یہ دیکھیے اپنے بھائی اور بھابھی کی سازش. امی کو یرغمال بنا دیا ہے زہیر اور سلمہ نے. زبیر زبیر, میں یہ گھر کسی صورت خالی نہیں کروں. زندگی بھر ہم نے جو کچھ کمایا امی کے نام محفوظ کیا, اور انہوں نے سب کچھ زہیر کے نام کر دیا. پوری زندگی کی محنت زبیر, میں امی کو عدالت میں گھسیٹوں گی, ایک ایک پائی کا حساب لوں گی ان سے. میں ان کو یوں نہیں چھوڑوں گی. اور دیکھا سلمہ بھابھی کی مکاری, میں تمہیں پہلے کہتی تھی زبیر تم مانتے نہیں تھے, جیسی ماں ویسی بیٹیاں. چپ ہو جاؤ سمینہ,
सख्त मेरे तन बदन में आग लगी हुई है। कैसे चुप हो जाऊं मैं? कैसे चुप हो जाऊं? मैं तुम्हें कहती थी ना, तुमने देखी उनकी साजिश, किस तरीके से उन्होंने इस मासूम अरुसा पे इल्जाम लगाकर उसको भी इस घर से निकाल दिया और फिर हमें इस घर से निकलने का नोटिस दे दिया। मम्मी, डैड, अली, अली देखा तुमने? तुम्हारी दादी ने तुम्हारे ताया और ताई के साथ मिलके हमारा सारा हक छीन लिया। हमें इस घर से निकलने का नोटिस भिजवा दिया है। माफ कर दिया तुम्हारे बाप को उन्होंने। क्या जी? छोड़ दे इस मनहूस मारे फोन को और ये ले खा खाना। खाना तो यहाँ ऐसे मिलता है, इसे कुत्ते का हड्डी फेंकी जाती हो। अरे तो इज्जत करवानी सीख ना और मेरी बात कान खोल के सुन ले। सफीना की इज्जत किया कर, समझा मेरी बात? खामखा में उसके साथ उलझता रहता है। अरे अगर तेरे बाप को लेके वो इस घर से कहीं और चली गई ना तो फिर देखता रह जाएगा। कहाँ जाएगी वो? कहीं भी जा सकती है, कहाँ जाएगी वो? भाई पढ़ी लिखी है, जमाना शनास लड़की है वो, और बड़े बड़े लोगों के बच्चों को पढ़ाती है, किसी से भी मदद ले सकती है वो। बस कर दे, बस कर दे अम्मा, खाना तो खा लूं। ठूस तो रहा है खाना, और कैसे खाएगा? देख मेरी बात सुन, सफीना को काबू में रखने के लिए ना मैं अकेली काफी हूँ, लेकिन तू भी जरा ना होश के नाखून ले। अरे पढ़ाई पे तवज्जो दे, कहीं नौकरी वोकरी कर ताकि इस घर का निजाम चल सके। कल करा को वो शादी करके चली गई ना यहाँ से तो फिर हमें जान के लाले पड़ जाएंगे। शादी कैसे होगी अम्मा उसकी? हर रिश्ता तो वापस मोड़ देती है वो। अरे तो क्या करूँ, वापस मोड़ देती हूँ तो खाऊं कहाँ से? वो तो कमाती है तभी हमारी पूरी पड़ती है, तू तो निखट्टू का निखट्टू है। बातें तुझे बड़ी आती है बनानी। अरे खूबसूरत है, हसीन है वो, अपनी मर्जी से भी वो शादी कर सकती है, लेकिन तुझे तो इस बात की कोई फिक्र ही नहीं, कोई परवाह ही नहीं। खाता जा, ठूसता जा। ठीक है अम्मा, खाना तो खा लूं। खाओ ना मुराद, ठूस। सनी, सनी, ताई जान, ताया जान, आप लोग और यहाँ पर? Shut up! ना कोई ताया और ना कोई भतीजी, अम्मी कहाँ है? ठीक है, ना ताया और ना भतीजी, अंदर है दादी जी। देखा सुबी, देखा इस लड़की की डिटाई आपने? जब तक हमारे घर में थी हर वक्त हाय हाय करती रहती। Just look at her. उस आय को कोई असर हुआ आप पर? नहीं ना, इसलिए मैंने हाय हाय करना ही छोड़ दिया। How rude! Move, Subi. मैं आपसे ये पूछने आया हूँ कि सारी जिंदगी मेहनत मैंने की और फल आपने इनकी झोली में डाल दिया। और इन्होंने वो फल खा भी लिया। एक मिनट, मैं एक बात क्लियर कर दूं आपको। मुझे ना तो अम्मी जान के फैसले से इत्तफाक है और ना ही मेरा अम्मी जान के इस फैसले से कोई ताल्लुक है। रही फल खाने की बात, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं पूरी जिंदगी खुद कमाता रहा हूं और खाता रहा हूं और इंशाअल्लाह आइंदा भी खाता रहूंगा। और जुबैर, तुम जो ये मेहनत कर रहे हो ये मेरे सरमाए से, जो मुझे अपने बाप की तरफ से। और तुम दोनों देख रहे हो कि जो सलमा है जहीर की तनख्वाह पे मुस्तकिल गुजारा कर रही है, और इसी तरीके से मैंने तुम्हारे बाप की तनख्वाह पे गुजारा किया। ना मैंने कोई बंगला बनाया, ना मैंने कोई बैंक बैलेंस बनाया, और ये जो तुम सरमाया मेरे पास देख रहे हो ये तुम्हारे नाना नानी के मरने के बाद लंदन में मुझे अपने बाप की तरफ से विरासत मिला था। तुम्हारे बाप की विरासत नहीं है ये, समझे? मैं अच्छी तरह जानती हूँ अम्मी जान, आप ये सिर्फ सारा और सबा का इंतकाम ले रही हैं हमसे। हाँ, जिस बच्चे में इंसानियत ना हो, खुलूस ना हो, उसे रिश्तों का तकद्दुस ना हो, उसे मैं अपना बेटा नहीं मानती, समझी?
हाँ अम्मी जान, सारा कसूर तो मेरा और मेरे बेटों का ही है ना, इनकी बेटियों का तो कोई कसूर नहीं। हाँ बाय द वे, सबा की शादी तो उमेर के साथ हुई, लेकिन मोहब्बत वो अली से ही करती थी। बस भाभी बस, अब हद से ज्यादा मत बोलिएगा, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अरे एक मेरी बच्ची को आपने धक्के देकर घर से बाहर निकाला, और दूसरी को बीमार को आप अस्पताल में छोड़कर आ गई, ये है आपकी इंसानियत? वो आपकी बहू थी, आपके घर की इज्जत थी वो। मेरे घर की इज्जत? मेरे घर की इज्जत को तो धक्के देकर पामाल कर दिया था। बंद करो ये इल्जाम तराशी, तुम दोनों आए क्यों? जब कोर्ट का नोटिस मिल गया तो बस बात खत्म। ठीक है अम्मी जान, अगर बात कोर्ट के नोटिस पर ही खत्म हो रही है तो अब बात कोर्ट में ही होगी। समीना, तुम मेरी माँ को कोर्ट ले जाओगी? नहीं, अम्मी तो सब कुछ लंदन से बेच बाच कर यहाँ आ गई, और यहाँ आकर हमारे पांव तले जमीन ही खींच ली उन्होंने। जुबी अब बताएं हम कहाँ जाएंगे, बताएं। कोर्ट, कोर्ट जाओ, और अब मेरा और तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं, खबरदार जो तुम लोगों ने यहाँ आइंदा आने की कोशिश की, समझे? अम्मी जान चुप रहो। लुक एट हर, जहीर भाई ये सब आपकी और आपकी बेटियों की वजह से हो रहा है जो आज आप हमें ये दिन देखना पड़ रहा है। जुबी जुबी जस्ट गेट अप, चले लेट्स गो, एक मिनट नहीं यहाँ रुकना, कम ऑन। बात है अपना कसूर दूसरों के सर पे, माय गॉड। सैया वे मोरा दगाबाज रे, नैनो से नैनो का रिश्ता है बरसों का, ये है जियो